अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। आज मैं आप लोगों से हाल नहीं पूछूंगी कि आप लोग कैसे हैं, क्योंकि मैं जानती हूँ कि मौसम चेंज हो रहा है और मौसम चेंज की वजह से सब लोगों के गले ख़राब हो रहे हैं, खांसी, नज़ला, ज़ुकाम। तो आज मैं इसी से रिलेटेड वीडियो लेके आई हूँ। आज मैं इस वीडियो में आपको बताऊँगी नज़ला, खांसी, ज़ुकाम, बलगम और बहती नाक के लिए एक ट्रीटमेंट मैं लेके आई हूँ। ये एक कहवा है जो मैं कुछ चीज़ें वगैरह डाल के बनाऊँगी। इसका कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं है और इससे सबसे मज़े की बात यह है कि इसे बच्चे और बड़े सभी आसानी से पी सकते हैं। ये कहवा बनाना कैसे है और इसे यूज़ कैसे करना है, इसके लिए आपको मेरी वीडियो को लास्ट तक देखना पड़ेगा। अब मैं सबसे पहले बताऊंगी इसमें जो चीज़ें यूज़ होंगी कहवा बनाने के लिए। इसमें जो हमें इंग्रेडिएंट्स चाहिए उसमें सबसे पहले है ये सूंठ है, सूंठ पाउडर। ये अदरक को खुश्क करके उसको पीस के उसको बनाया जाता है। ये मैंने हाफ़ टी स्पून यहाँ पे ली है। ये आपको बाज़ार से भी आसानी से मिल सकता है, आप लोग घर में भी इसको रेडी कर सकते हैं। नेक्स्ट है मेरे पास अजवाइन। इसकी भी मैंने हाफ़ चम्मच ली है। ये भी गले और नाक के लिए बहुत अच्छी होती है। इसके अलावा नेक्स्ट मैं ली है 2 पिंच सौंफ। सौंफ भी गले और नाक को साफ करती है। और नेक्स्ट मैं लूँगी काली मिर्च। काली मिर्च भी बहुत ही अच्छी रहती है। ये आपके गले में जो भी दर्द है और इस किस्म की जो भी गले में ख़राश और दर्द को कम करती है। ये एंटी बैक्टीरियल होती है। और नेक्स्ट अब मैं यहाँ पे लूँगी दालचीनी। इसके 2 या 3 पीसेस हम लोग लेंगे। ये भी गले और नाक के लिए बहुत ज़्यादा बेस्ट है। और नेक्स्ट मैं लूँगी 2 छोटी इलायची। ये भी नाक और गले के लिए बहुत ज़्यादा बेस्ट है। ये बंद नाक, गले में ख़राश और दर्द वगैरह से हमें आराम पहुंचाती है। नेक्स्ट इंग्रेडिएंट्स है गुड़। गुड़ के भी बहुत ज़्यादा फ़ायदे हैं। ये गले की ख़राश और दर्द से आराम देता है। इसके अलावा अगर हम इसको इस रेमेडी में यूज़ करेंगे तो इससे इसका टेस्ट भी अच्छा हो जाएगा और बच्चे भी इसको आराम से पी सकेंगे। नेक्स्ट है हमारे पास पुदीना। पुदीना भी गले और नाक को साफ़ करता है। ये भी बहुत ज़्यादा बेस्ट है गले और नाक के लिए। नेक्स्ट है हमारे पास मुलट्ठी। मुलट्ठी जो है ये भी गले और नाक के लिए बहुत ज़्यादा बेस्ट है। इसके भी मैंने 1-2 पीसेस यूज़ करूँगी। ये एक लकड़ी की फॉर्म में होती है। ये आपको बाज़ार से इजीली मिल जाएगी। अब पैन में सबसे पहले मैं 2 कप पानी के ऐड किए हैं और अब इसको मैं गर्म होने के लिए रख दिया है। जब इसमें बॉयल आ जाएगा तब हम तमाम जितने भी इंग्रेडिएंट्स जो मैंने आपको बताए हैं वो हम इस पानी में ऐड कर देंगे। पानी में बॉयल आ गया है। अब मैं इसमें ये तमाम इंग्रेडिएंट्स जो आपको बताए हैं मैं इस पानी में अब ऐड कर दूंगी। ऐड करने के बाद इसको तब तक हम लोग पकाएंगे जब तक ये 2 कप जो है वो पकने के बाद 1 कप रह जाएगा।
जब ये 1 कप रह जाएगा तो हम लोग स्टोव बंद कर देंगे। स्टोव मैंने बंद कर दिया है। अब मैं इसको स्ट्रेन कर लूँगी। ये ले हमारा कहवा रेडी है। इसको यूज़ कैसे करना है? यूज़ इस तरह करना है कि बच्चों के लिए 1 चम्मच दिन में 2 बार। मैं फिर रिपीट कर देती हूँ, बच्चों के लिए 1-1 चम्मच दिन में 2 बार यूज़ करनी है और बड़ों के लिए 2-2 चम्मच दिन में 3 बार यूज़ करने हैं। जब आप इसको यूज़ करेंगे, एक ही बार यूज़ करने से आपको इसको 70% रिज़ल्ट आप लोगों को मिल जाएगा। और अगर आप इससे 3-4 दिन रेगुलर यूज़ करेंगे तो इंशाल्लाह आप लोगों का नज़ला, ज़ुकाम, खांसी वगैरह सब ख़त्म हो जाएगा। अगर आपको मेरी रेमेडी ये अच्छी लगी है तो मेरी वीडियो को लाइक कर दीजिए, मेरा चैनल भी सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन प्रेस कर दीजिए ताकि मेरी हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़।